अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बर्ड सोसाइटी। और आज का जैसे कि आपने टॉपिक देख लिया होगा। आज का टॉपिक ये है कि मैं एक दफ़ा फिर बता देता हूँ कि बजीज़ और आपके पास जितने भी तकरीबन पैरट्स हैं या जो भी बर्ड्स हैं उनके लिए जो आप एक तरीके से एहतियाती तदाबीर जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि उनके अंदर बीमारियों जो उनको नॉर्मली लग जाती है, नज़ला ज़ुकाम, कच्चे अंडे वगैरह जो वो बाज़ औक़ात दे देती हैं, या अंडों का जो छिलका होता है वो बहुत नाजुक होता है, अंडे टूट जाते हैं। उनके साथ साथ मौसमी बुखार वगैरह जो होता है जिससे वो अपने परों में मुंह लेके तकरीबन बैठ जाते हैं। इसका पहले से ही इलाज कर लेना बेहतर है, क्योंकि जब बजीज़ बीमार हो जाए, उसको मोशन लग जाए, तो ये उसके लिए बहुत ही नुकसानदेह होता है, क्योंकि उसके बाद जो वो तोते या बर्ड्स हैं वो रिकवर बहुत मुश्किल होते हैं। सिर्फ जो एक्सपर्ट्स होते हैं वही बहुत मतलब यानी कि बाज़ औक़ात महंगी मेडिकेशन भी होती है, और मेडिकेशन ऐसी होती है कि आपका परिंदा जो है बाद में ठीक तो हो जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात ब्रीड के काबिल नहीं रहता, और हो सकता है कि वो बीमारी ठीक ही ना हो सके। तो इससे बेहतर ये है, क्योंकि मैं मेरा जितना भी एक्सपीरियंस है, मैं जब से ये परिंदे वगैरह बजीज़ वगैरह पाल रहा हूँ, फिंचेस जितने भी बर्ड्स मेरे पास हैं सबका मैं आपको जो है वो दिखाऊंगा। मैं जितने भी बर्ड्स पाल रहा हूँ उनमें सबसे बड़ा जो मेन मसला होता है कि अगर परिंदे को बीमारी लग गई है तो वो जाती बहुत देर से है, या तो वो जाती ही नहीं है और परिंदा एक्सपायर हो जाता है, लेकिन अगर जाती है तो बहुत टाइम लग जाता है। यानी कि अगर आपका परिंदा ब्रीडर है तो आपको आपको उससे सरासर नुकसान ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं। तो बेहतर ये है कि आप पहले से ही मेडिकेशन करें, और आज मैं आपको तरीका बता देता हूँ। नॉर्मली ये 4 दवाइयाँ जो आपने लेनी है, जिसके अंदर पहली पेनाडोल है, दूसरी एंटामाइजोल है। पेनाडोल का तो आप सबको पता होगा किस लिए इस्तेमाल होती है, सर्दी से बचने के लिए। इसके अलावा हल्का फुल्का नज़ला ज़ुकाम हो जाए तो उससे भी बेहतर देती है दर्द से। एंटामाइजोल ये परिंदे के लिए सबसे बेहतरीन दवाई है, क्योंकि परिंदे में जो सबसे ख़तरनाक बीमारी होती है वो होती है मोशन की। पहले नंबर पे अगर परिंदे को मोशन लग गए हैं तो आप समझ लें कि कम से कम उसके दिन स्टार्ट हो गए हैं बिल्कुल कमज़ोर होने के और एक्सपायर होने के। तो आप कोशिश करें कि ये वाली मेडिकेशन आप जो है वो कर लिया करें। और इसका करने का तरीका जो है वो ये है कि 15 दिन में एक दफ़ा 3 दिन कोर्स करवाना है आपने इनको, या महीने में 2 दफ़ा। ठीक है, यानी कि महीने में 2 दफ़ा आपने कोर्स करवाना है इनको इन मेडिकेशंस का। और ये बहुत एक्सपेंसिव भी नहीं है, ये तकरीबन 50 रुपये के तकरीबन ये सिरप आते हैं, जो आपने एक दफ़ा लेके रख लेने हैं, और उसके बाद तकरीबन आपके ये 6 परिंदों के हिसाब से ये चल जाएंगे। मेरे जितने परिंदे हैं तो कम से कम ये मुझसे 6-7 महीने ये दवाइयाँ चल जाती हैं। इसमें आपने कौन सी लेनी है? पैनाडोल, एंटामाइजोल मोशन के लिए, ब्रूफिन बुखार के लिए, और कैल्शियम भी इनकी कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए। जो आपने कैल्शियम ब्लॉक्स रखे होते हैं बाज़ औक़ात, उनसे भी बेहतर ये चीज़ है, क्योंकि उसके अंदर सिर्फ निरा वो कैल्शियम होता है जो एक्चुअल कैल्शियम नहीं होता। भुजा हुआ चूना जिसे कहते हैं, वो बाज़ औक़ात जो है वो कमी पूरी नहीं करता। तो ये बेहतरीन है उस चीज़ के लिए, कैल्शियम भी। तो चलो मैं आपको इसकी डाल के बताता हूँ कि आपने कितने पानी में किस तरह ये यूज़ करना है, मैं आपको बताता हूँ। ओके, सो मैंने ये दवाइयाँ निकाल ली हैं। अब इनको डालने का तरीका ये है कि आपने 1 लीटर पानी में इन दवाइयों का एक ढक्कन डालना है। यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर सिर्फ आप एक दवाई का कोर्स भी करवा रहे हैं तो सिर्फ आपने 1 लीटर पानी में एक ढक्कन डालना है और परिंदों के आगे डाल देना मिक्स करके। ये 2.25 लीटर की बोतल है, इसके अंदर मैंने तकरीबन 2 लीटर पानी लिया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अब इसके अंदर करना ये है कि हर बोतल से 2-2 ढक्कन आपने इसके अंदर डालने हैं, मिक्स करने हैं और परिंदों के आगे डालने हैं। तो चले मैं आपको डाल के बताता हूँ। जैसे आपने ये ले लिए ब्रूफिन। इसको करना ये है कि ये आपने डाल दिया तकरीबन एक ढक्कन।
इसको उठाना है और ये देखिए इसके अंदर डाल देना। तो चले मैं आपको सारी दवाइयाँ डाल के बताता हूँ कि आपने उसके बाद पानी दे देना है इनको कैसे। ओके व्यूअर्स, ये मैंने इसके अंदर सारी दवाइयाँ मिक्स कर दी हैं और अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। ये देखें इसके अंदर शायद आपको थोड़ी बहुत झाग नज़र आ रही हो, ये दवाइयाँ मिक्स करने के बाद की हैं। बस इसी तरह आपने ये दवाइयाँ मिक्स कर लेनी है और आपने ये कोर्स जो है सुबह सुबह, आप रात को जो है पानी के बर्तन, अब तो लेकिन सर्दियाँ आ गई हैं तो आपने ये एहतियात करनी है कि आप तकरीबन दोपहर में ही 2 या 3 घंटे तक पानी को रखा करें और उसके बाद निकाल दिया करें और पानी जो है वो अगले दिन दिया करें। क्योंकि सर्दी इतनी ज़्यादा है, या मैं मुल्तान की बात करूं कि सर्दी यहाँ पर इतनी ज़्यादा है क्योंकि अब अगर धूप भी निकली होती है तो डायरेक्ट अगर धूप में पानी ना भी पड़ा हो तो पानी इतना ठंडा हो जाता है कि उससे जो है परिंदों को गले की जो बीमारी होती है वो हो सकती है। यानी कि उसकी इलामत मैं आपको बता देता हूँ कि गले की बीमारी की इलामत ये होती है कि परिंदा ऐसे लगता है कि जैसे वो उल्टी करने लगा है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसको गर्दन में सख्त तकलीफ़ होती है जिसकी वजह से वो उसी दिन या अगले दिन हो सकता है कि वो एक्सपायर हो जाए। सो मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। आप जैसे देख रहे हैं ये सामने कबूतर फिर रहे हैं, मैं इनको डाल के दिखाता हूँ। या आपने इस तरह पानी डाल देना है। इसका आप कलर देख रहे हैं कि ये थोड़ा सा वाइटिश हुआ हुआ। बस ये आपने इनको पिला देना है और इंशाल्लाह आपके जो बर्ड्स हैं या बजीज़ हैं वो सारे मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रहेंगे। बस दुआओं में बाकी मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने भी लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मेरे चैनल को देख रहे हैं, वो प्लीज़ वीडियो को जो है वो लाइक कर दीजिएगा और इसके अलावा मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको आगे कौन सी वीडियो चाहिए, ताकि मैं इसी तरह और भी वीडियोस जो है वो आपके लिए बनाता रहूं। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।